हे गाइज, अपने पास है 160 सीसी की दो बेहतरीन बाइकें। एक है पहली अपनी बजाज N160 और ये है 2022 वेरिएंट। और अपने पास है दूसरी बाइक अपाचे RTR 162 भी, जो कि E20 मॉडल है। तो चलिए इन दोनों का अभी इसका एग्जॉस्ट नोट कंपैरिजन। तो सबसे पहले हम सुनेंगे अपाचे RTR 162 भी का एग्जॉस्ट नोट। रैप मत करो, रुको रुको, रैप करो, बंद करो। तो ये थी अपाचे RTR 162 भी की एग्जॉस्ट नोट। और अब हम सुनेंगे N160 की। बंद करो। तो दोनों बाइकें में से किस बाइक की आपको एग्जॉस्ट नोट अच्छी लगी, कमेंट करके ज़रूर बताना।